हेलो दोस्तों, आपको स्वागत करता हूं तुरंग इलेक्ट्रॉनिक्स चैनल में। तो दोस्तों, आज मैं आपको नो साउंड प्रॉब्लम रिपेयर करके दिखाऊंगा। जो लोकल चाइना किट होता है, ठीक है, उसका नो साउंड प्रॉब्लम। बट बहुत ही इंपॉर्टेंट ये वीडियो होगा न्यू टेक्नीशियन को। तो ये वीडियो शुरू से लास्ट तक देखिए, बहुत ही अलग सा नॉलेज मिल जाएगा। तो चलिए, मैं बिना टाइम में वेस्टेज नहीं करना चाहता हूँ, वीडियो में स्टार्ट कर रहा हूँ। ठीक है दोस्तों, इलेक्ट्रॉनिक्स चैनल में। तो दोस्तों, ये देखिए अपटन कंपनी का टीवी है और ये टीवी का लाइट बिल्कुल ओके है, पिक्चर बिल्कुल ओके है, बट साउंड नहीं आ रहा है। चलिए इसका वॉल्यूम आपको दिखाता हूँ। देखिए वॉल्यूम 98 है। आप अच्छा करके देखिए, वॉल्यूम 98 है। तो इसका साउंड नहीं है। चलिए मैं सेटअप बॉक्स का वॉल्यूम आपको दिखाना चाहता हूँ। देखिए सेटअप बॉक्स का वॉल्यूम भी फुल है, 25 ये फुल है, तब भी इसका साउंड नहीं आ रहा है। तो चलिए आपको इसका पीछे घुमा के दिखाता हूँ। देखिए इसका ऑडियो वीडियो कॉर्ड यहाँ पर कनेक्शन है। आप अच्छा करके देखिए, ऑडियो वीडियो कॉर्ड कनेक्शन है, ठीक है। पिक्चर ओके है, बट साउंड नहीं आ रहा है। तो चलिए इसका प्रॉब्लम क्या है, इसका बैक कवर ओपन करने के बाद सब कुछ पता चल जाएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए दोस्तों बैक कवर ओपन करने के बाद आपको दिखाता हूँ। का बैक कवर मैं ओपन किया, आप देख सकते हैं नॉर्मल सा ये कॉइल है और इसका अंदर जो पीसीबी इंस्टॉल है ये चाइना पीसीबी है, जो लोकल पीसीबी कहा जाता है। तो चलिए ये प्रॉब्लम रिपेयर करने के लिए फर्स्ट स्पीकर को एक बार चेक करना पड़ेगा, ठीक है। तो इसीलिए मीटर को देखिए मैं कॉन्टिन्यूटी मोड पर रखा है। आप देख सकते हो, देखिए बार्जर बाज रहा है और ये 8 ohms का आसपास दिखा रहा है। मीटर प्रॉब्लम थोड़ा है। तो देखिए मैं मीटर को मैं एक कॉन्टिन्यूटी मोड पर रखा है, ठीक है। मीटर को देखिए मैं कॉन्टिन्यूटी मोड पर रखा है। तो चलिए कोई बात नहीं, एक बार ये स्पीकर को एक बार इस तरह टेस्ट करना पड़ेगा। तो दोस्तों अब देखिए मैं टेस्ट कर रहा हूँ मीटर का ये पॉइंट पर दोनों कॉर्ड को। देखिए मीटर क्वांटिटी दे रहा है, बार्जर बाज रहा है, ठीक है। तो दोस्तों आपको बताना चाहता हूँ मैं, ये जो स्पीकर का वायर है ये पीसीबी के साथ कनेक्ट है। तो न्यू टेक्नीशियन को मैं बताना चाहता हूँ कि कभी कभी ये पीसीबी से कंटिन्यूटी देखा जाता है। तो इसीलिए ये स्पीकर कनेक्शन का पॉइंट, ये एक स्पीकर का पॉइंट और ये अलग सा स्पीकर का पॉइंट आपको ओपन करना पड़ेगा। दोनों साइड 2 स्पीकर है, तो उसका बाद ही स्पीकर को टेस्ट करना पड़ेगा इसका क्वांटिटी मिलता है कि नहीं। तो चलिए मैं दोबारा टेस्ट करके देखता हूँ। देखिए दोस्तों, टेस्ट किया, इसका क्वांटिटी मिल रहा है, मतलब इसका स्पीकर ओके है। तो चलिए उसका बाद ये साइड का स्पीकर एक बार देखना पड़ेगा कि दोनों स्पीकर ओके है कि नहीं है। कभी कभी होता है कि एक ही स्पीकर ओके होता है। देखिए तो दोस्तों ये दोनों स्पीकर ओके है, इसका बार्जर भी बाज रहा है, ठीक है। तो इसके स्पीकर का कोई इशू नहीं है, लगता है कि इसका पीसीबी का कुछ फॉल्ट है। तो पीसीबी प्रॉब्लम रिपेयर करने के लिए क्या करना पड़ेगा। तो दोस्तों ये पीसीबी का AV1 पॉइंट नहीं है, बट जैक का साथ जो कनेक्शन है, ये जो कनेक्शन ये AV2 का, तो ये इसका पॉइंट है। तो ये सब कुछ मैं ओपन किया और पीसीबी को बाहर काटना पड़ेगा। बाहर काटने के बाद इसका सब कुछ वायरिंग ओपन करना पड़ेगा, ये सेंसर का और ये जो बॉटम स्विच का और स्पीकर का 2 पॉइंट मैंने ओपन कर दिया और ये डिगोसिंग कॉइल का, ठीक है, ये डिगोसिंग कॉइल में ओपन कर दिया। तो देखा जाता है कि देखिए इसका एसी कॉर्ड बहुत लंबा है, एक्स्ट्रा कॉर्ड लगाने का ज़रूरत नहीं है। तो ये पीसीबी को उल्टा करना पड़ेगा। उल्टा करके चेक करने का पहले न्यू टेक्नीशियन को मैं दिखाना चाहता हूँ कि देखिए ये साउंड आईसी है, जो पॉइंट का साथ कनेक्शन होता है स्पीकर, ये पॉइंट लाइन को आपको अच्छा करके चेक करके देखने के बाद आपको पता चलेगा कि ये पॉइंट किधर जाता है। तो पीसीबी लाइन चेक करने के बाद आपको पता चल जाएगा कि ये आईसी पर आता है। तो दोस्तों जिस आईसी, अलग पीसीबी हो सकता है, अलग टीवी हो सकता है, स्पीकर पॉइंट, ये जो स्पीकर पॉइंट कनेक्शन देखा जाता है, इसी तरह ये स्पीकर पॉइंट देखिए, ये स्पीकर पॉइंट कनेक्शन जिस पॉइंट पर देखा जाता है वो पॉइंट से जो आईसी का साथ कनेक्शन मिलता है वो साउंड आईसी होता है। तो दोस्तों ये साउंड आईसी है। तो ये साउंड आईसी का सप्लाई फर्स्ट टेस्ट करूँगा और उसके बाद इसका आउटपुट वोल्टेज टेस्ट करूँगा और उसके बाद अलग कुछ प्रॉब्लम आएगा तो सब कुछ आपको ये वीडियो के अंदर दिखाऊँगा। तो इसीलिए पीसीबी को मैं उल्टा कर लेता हूँ, ठीक है। देखिए पीसीबी को मैं उल्टा किया, मीटर को मैं फर्स्ट टाइम, देखिए ऑडियो वीडियो कनेक्शन अभी मैंने नहीं देख के रखा है, आप अच्छा करके देखिए, ठीक है। तो किस तरह इसको चेक करना पड़ेगा। देखिए मीटर को 200 DC रेंज पर सिलेक्ट किया और मीटर का नेगेटिव को पिक्चर ट्यूब का बॉडी का नेगेटिव के साथ कनेक्शन कर दीजिए, क्योंकि ये नेगेटिव जो होता है, ये जो नेगेटिव आता है, ये देखिए बेस का नेगेटिव के साथ कनेक्शन है और बेस का जो नेगेटिव ये मेन पीसीबी का नेगेटिव के साथ कनेक्शन होता है, ठीक है। तो चलिए इसी टाइम एक बार सप्लाई देख के देखूँगा जो ये साउंड आईसी है, ये साउंड आईसी पर सप्लाई आता है कि नहीं, ठीक है। तो अलग अलग आईसी होगा तो अलग अलग साउंड आईसी नंबर हो सकता है, अलग अलग सप्लाई पिन हो सकता है। तो मान लो आपका कुछ भी नॉलेज नहीं है क्या किस तरह इसको रिपेयर किया जाता है। चलिए मैं सप्लाई दे देता हूँ।
देखिए दोस्तों मैं सप्लाई दे दिया और उसका बाद इसका वोल्टेज चेक करूँगा किस तरह। दोस्तों आपका मालूम नहीं है कि ये आईसी का कौन पिन सप्लाई पिन है, तो एक साइड से आप वोल्टेज चेक कीजिए। तो दोस्तों ये जो पिन है फर्स्ट वाला पिन, यहाँ पर कितना वोल्ट देखिए 20 वोल्ट आ रहा है, कोई बात नहीं। उसका बाद इसका 2 नंबर पिन पर कितना वोल्ट देखिए, यहाँ पर देखिए दोस्तों कुछ भी वोल्टेज नहीं है, इसका 2 नंबर पिन है। तो दोस्तों ये 2 नंबर पिन कौन सा है देखिए, इसका ऑडियो आउटपुट, ये जो पॉइंट है 2 नंबर पिन का साथ यहाँ पर एक कैपेसिटर का पॉइंट है, आप अच्छा करके देखिए कैपेसिटर का पॉइंट है। और यहाँ पर जो कैपेसिटर का आउटपुट, ये प्लस साइड है, ये नेगेटिव साइड है, ये स्पीकर का आउटपुट पॉइंट है। तो दोस्तों इधर कोई कुछ भी वोल्टेज नहीं आ रहा है। तो दोस्तों इसी तरह ये दोस्तों जो आईसी नंबर आपको बताना चाहता हूँ कि 203 हो सकता है इसका जो आईसी नंबर, और 2003 भी हो सकता है। तो यहाँ पर कुछ भी वोल्टेज नहीं है, इसका जो ऑडियो आउटपुट वोल्ट कुछ भी नहीं है, 0 वोल्ट है। तो फर्स्ट ये तो कंफर्म आप कर सकते हो कि ये आईसी का फॉल्ट है, इसीलिए इसका आउटपुट वोल्टेज नहीं है। तो चलिए कोई बात नहीं, इसका 3 नंबर पिन पर वोल्टेज देखता हूँ। तो दोस्तों 3 नंबर पिन पर भी दोस्तों देखिए कुछ भी वोल्टेज नहीं है। इसका 3 नंबर पिन का साथ कनेक्शन क्या है देखिए, 3 नंबर पिन, ये 3 नंबर पिन, ये कुछ कैपेसिटर कनेक्शन है। चलिए 3 नंबर के बाद इसका 4 नंबर पिन पर वोल्टेज देखता हूँ। तो इसका 4 नंबर पिन पर भी कुछ भी वोल्टेज नहीं है। तो ये 4 नंबर पिन कौन का साथ कनेक्शन देखिए, यहाँ पर एक कैपेसिटर कनेक्शन है। और इसका 5 नंबर पिन पर कितना वोल्ट, तो दोस्तों 5 नंबर पिन पर भी कुछ भी वोल्टेज नहीं है। दोस्तों ये 5 नंबर ये जो पिन है, ये लास्ट 1 नंबर पिन होता है, इधर से आप उल्टा करके दिखाता हूँ, ठीक है। तो ये ऑडियो इनपुट का लाइन है, तो कोई बात नहीं, कुछ भी वोल्टेज नहीं है, सिर्फ ओनली सप्लाई वोल्ट मौजूद है। सप्लाई वोल्ट कितना है, आपको कितना देखा है, 20 वोल्ट का आसपास देखिए, अभी 21 वोल्ट ये शो हो रहा है। तो दोस्तों कोई बात नहीं, फर्स्ट ये आईसी को एक बार चेंज करूँगा, क्योंकि कुछ भी वोल्टेज नहीं है तो ये आईसी प्रॉब्लम हो सकता है। तो ये आईसी को चेंज करने के बाद आपको दिखाऊंगा इसका नंबर क्या है, ठीक है दोस्तों। चलिए मैं आईसी ओपन करके आपको दिखाता हूँ। और स्क्रीन पर देखिए अभी लाइट ओके है, ठीक है दोस्तों। मैं ODVD सिग्नल अभी कनेक्शन करके नहीं रखा है, ये आईसी ओपन करने के बाद आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों देखिए ये पोजीशन से मैं आईसी को ओपन किया, ओपन करने के बाद यहाँ पर रखा है, और मेरे पास ये न्यू आईसी है, न्यू आईसी मैं लगाऊंगा। और उसका पहले आपको दिखाना चाहता हूँ ये आईसी का नंबर क्या है। आप अच्छा करके एक बार देखिए ये नंबर देखा जाता है कि नहीं। चलिए मैं आपको दिखाने के लिए कोशिश कर रहा हूँ, आप अच्छा करके ध्यान दे के एक बार देख सकते हो कि ये आईसी का जो नंबर है, आप देखिए 2003, मतलब 2003 का ये आईसी है, ठीक है। आपको फर्स्ट टाइम बात है कि 2003 और 203 भी आईसी हो सकता है, बट मेरा पास एक न्यू आईसी है। तो दोस्तों ये जो न्यू आईसी है इसका नंबर भी आपको दिखाना चाहता हूँ, आप अच्छा करके देखिए। और आपको दिखाने के लिए मैं कोशिश कर रहा हूँ कि देखिए। तो दोस्तों देखिए ये 203 का आईसी है। तो दोस्तों ये सेमी आईसी है, सेमी काम करेगा, ठीक है। ये न्यू आईसी में लगाऊंगा, लगाने के बाद देखूंगा कि इसका प्रॉब्लम सॉल्व होता है कि नहीं, ठीक है। तो दोस्तों एक हाथ से मैं कैमरा कर रहा हूँ और एक हाथ से लगाना और सोल्डरिंग करना भी टफ हो जाता है। तो कोई बात नहीं, मैं ये लगाने के बाद आपको दिखाऊंगा, ठीक है दोस्तों। चलिए मैं लगाने के बाद आपको दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पर मैं ये न्यू आईसी लगाया, और इसका पुराना आईसी देखिए यहाँ पर है। और न्यू आईसी लगाने के बाद देखिए इसे स्पीकर का जो पॉइंट है ये मैं ओपन करके रखा है, ठीक है। ये सेंसर का पॉइंट में ओपन करके रखा है, बॉटम ओपन करके रखा है, बॉटम स्विच का कनेक्शन, क्योंकि ये सेट स्टैंड बाई मोड पर ऑन करके मैं रखा है। तो हर टाइम स्टैंड बाई से ऑन करूँगा तो ये हर टाइम मैं सप्लाई दूंगा तो साथ साथ ये स्टैंड बाई से ऑन हो जाएगा। ये पीसीबी का ये सिस्टम है, ये सबसे बढ़िया सिस्टम है, मुझे को बहुत अच्छा लगता है। और इसका देखिए ऑडियो वीडियो सिग्नल कुछ भी कनेक्शन नहीं देख के रखा है, बट मीटर का नेगेटिव कट देखिए, पिक्चर ट्यूब का नेगेटिव कट के साथ कनेक्शन करके रखा है। मीटर को 200 DC रेंज पर सिलेक्ट करके रखा है। न्यू टेक्नीशियन को बताना चाहता हूँ कि इस तरह ये पीसीबी का जो साउंड प्रॉब्लम आता है तो इस तरह आप टेस्ट कर सकते हो। तो चलिए मैं इसी टाइम सप्लाई देके देखूँगा कि कुछ वोल्टेज आता है कि नहीं। देखिए मैं सप्लाई दे दिया, सप्लाई देने के बाद इसका फर्स्ट पिन, इसका सप्लाई चेक करूँगा। आपको फर्स्ट टाइम कितना वोल्ट दिखाया, 21 वोल्ट का आसपास, ये फर्स्ट पिन है। तो अभी इस टाइम कितना वोल्ट, मीटर पर फॉलो कीजिए, 15 वोल्ट हो गया, मतलब इसका आईसी वर्किंग मोड पर चला गया, लोड आ गया। और उसका 2 नंबर पिन ये है, 2 नंबर पिन पर कितना वोल्ट मिला देखिए, अभी 7.3 वोल्ट, ये वोल्ट मिसिंग था। तो इससे ये वोल्ट कहाँ पर जाता है देखिए, ये लाइन से जो स्पीकर का कनेक्शन पॉइंट है, बीच में कैपेसिटर देखा जाता है, ये कैपेसिटर पॉइंट पर जाता है, ठीक है। और ये कैपेसिटर का आउटपुट पॉइंट पर भी दोस्तों वोल्टेज अभी टेस्ट देख सकते हो, 7.3 वोल्ट का आसपास, ठीक है। तो ये 2 नंबर पिन का वोल्टेज हो गया। चलिए 3 नंबर पिन,
दोस्तों 3 नंबर पिन पर कुछ भी वोल्टेज नहीं है, मतलब हो सकता है ये नेगेटिव का पिन है, ठीक है, हो सकता है। और 4 नंबर पिन पर कितना वोल्ट, तो दोस्तों 4 नंबर पिन पर 0.7 वोल्ट, आप अच्छा करके देखिए 0.78 वोल्ट का आसपास कुछ वोल्ट आ गया। और उसका बाद 5 नंबर पिन, ठीक है, ये 5 नंबर पिन पर वोल्टेज मिसिंग था, यहाँ पर कितना वोल्ट देखिए 1.2 वोल्ट आ गया। तो दोस्तों ये ऑडियो सिग्नल लाइन का वोल्टेज है। तो चलिए उसका बाद आपको और क्लियर करूँगा कि देखिए, मान लो ये वोल्टेज मिसिंग था, इसीलिए आपको इसी तरह वोल्टेज चेक करने के दिखाने के बाद ये आईसी का अंदर कुछ वोल्टेज आ गया, तो ये आईसी प्रॉब्लम ये सॉल्व हो गया, जरूर इसका साउंड आ जाएगा। हो सकता है कि इसका अलग अलग पिन का सभी वोल्टेज ओके है, बट इसका 2 नंबर पिन जो स्पीकर आउटपुट पॉइंट ये जो है, जो कैपेसिटर का साइड है, यहाँ पर कुछ भी वोल्टेज नहीं है, तब भी दोस्तों आईसी फॉल्ट है। बट यहाँ पर वोल्टेज भी आ गया, कन्फर्म हो गया कि आईसी फॉल्ट आप कैसे आइडेंटिफाई कर पाओगे। मान लो ये जो 1 नंबर पिन पर आपको वोल्टेज टेस्ट करके दिखाया, अभी देखिए 15 वोल्ट है, बट लोड कंडीशन पर ये 15, बट अनलोड कंडीशन पर कितना दिखाया 20 वोल्ट और 21 वोल्ट का आसपास। तो दोस्तों ये वोल्ट मिसिंग होगा तो क्या करना पड़ेगा, इसका अंदर ये जो कैपेसिटर है ये भी शॉर्ट हो सकता है, और इसका बीच में ये लाइन का बीच में एक रेजिस्टेंस है, ये रेजिस्टेंस भी ओपन हो सकता है। और ये जो लाइन जाता है देखिए, ये जो डायोड है, ठीक है, अच्छा करके देखिए, ये चॉपर से वोल्टेज आता है, यहाँ पर एक्चुअली मेनली 15 वोल्ट का आसपास देखा जाता है, मीटर पर फॉलो कर सकते हो। ये डायोड शॉर्ट होगा तो तभी वोल्टेज नहीं मिलेगा, ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा, ठीक है। अदरवाइज सब कुछ वोल्टेज ओके होगा और यहाँ पर कुछ भी वोल्टेज नहीं है तो ये डायोड भी फॉल्ट हो सकता है। क्लियर हो गया। तो चलिए उसका बाद साउंड तो नहीं आ रहा है, कुछ भी वोल्टेज नहीं मिला तो इसलिए आईसी चेंज किया, बट आपका मन में लगेगा कि आईसी का सब कुछ वोल्टेज ओके है तब भी साउंड नहीं है, तो किस तरह चेक करना पड़ेगा। तो दोस्तों आसान तरीका आपको बताना चाहता हूँ ये वीडियो के अंदर। ये जो लास्ट नंबर पिन, मतलब ये 1 नंबर पिन है, यहाँ पर आपको इसी तरह ये जो देखिए, मेरे पास इस छोटा सा स्क्रू ड्राइवर है, आपको ये स्क्रू ड्राइवर लेके यहाँ पर टच करना पड़ेगा। टच करने के बाद स्पीकर पर एक हमिंग साउंड आएगा, ठीक है। आप इस तरह भी टच करके देख सकते हो, इस तरह टच करेगा तो स्पीकर के अंदर हमिंग साउंड आएगा, बट मैं स्पीकर ओपन करके रखा है, चलिए मैं स्पीकर कनेक्शन करके आपको दिखाता हूँ। उसका पहले इसका सप्लाई मैं ऑफ कर देता हूँ क्योंकि पीसीबी को उल्टा करना पड़ेगा। चलिए मैं पीसीबी को उल्टा करके आपको एक बार दिखाना चाहता हूँ। देखिए पीसीबी को मैं उल्टा किया और ये दो स्पीकर का लाइन है, इसका तार बहुत बड़ा है तो इसलिए मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। तार बहुत छोटा होगा तो दिखाने के लिए प्रॉब्लम आ जाएगा, अलग इस पर ही कनेक्शन करना पड़ेगा। तो चलिए कोई बात नहीं, मैं पीसीबी को तब भी थोड़ा तार इधर छोटा हो जाता है तो कोई बात नहीं। देखिए मैं ये कंडीशन पर रखा है, इसका सब कुछ ओपन करके रखा है, ठीक है। चलिए मैं सप्लाई देखिए आपको एक बार दिखाता हूँ। देखिए मैं सप्लाई दे दिया, ठीक है। सप्लाई देने के बाद देखिए ये जो 1 नंबर पिन है, यहाँ पर आपको टच करके देखना पड़ेगा। मान लो सब कुछ वोल्टेज ओके है तब भी साउंड नहीं आ रहा है, ठीक है। देखिए यहाँ पर टच करता हूँ, देखिए यहाँ पर मैं जब टच करूँगा आप स्पीकर पर एक हमिंग साउंड सुन सकते हो। तो चलिए मैं आपको स्पीकर पर ले जाता हूँ और यहाँ पर मैं टच करूँगा और स्पीकर का साउंड आप सुन सकते हो, ठीक है। अब देखिए ये स्पीकर है, जरूर कुछ ना कुछ साउंड सुना ही होगा। इस तरह मैं टच किया तो इसका मतलब ये आईसी ओके कंडीशन पर है और इसका साउंड जरूर आना चाहिए। बट इस तरह ऑडियो ओके दिखने के बाद तब भी साउंड नहीं है तो ये जो लाइन जा रहा है बीच में, यहाँ पर एक म्यूट ट्रांजिस्टर है, ये भी फॉल्ट हो सकता है। और ये जो लाइन जा रहा है ये मेन प्रोसेसर आईसी पर जा रहा है, ये प्रोसेसर आईसी का बीच में जो सिग्नल लाइन वो भी फॉल्ट हो सकता है। ये जो कॉर्ड का कनेक्शन है, ये जो इनपुट पॉइंट है, यह से जो इनपुट आईसी पर हो रहा है इसका भी कुछ फॉल्ट है। तो इसी तरह प्रॉब्लम जब आएगा आप आसानी से रिपेयर कर पाओगे। इसके ऊपर मैं ऑलरेडी क्लियर करके 2-3 वीडियो बना के रखा है, वो वीडियो अब नहीं देखा है तो ये वीडियो का ऊपर मैं लास्ट में एक वीडियो दे देगा। इस तरह ये पोजीशन पर आप वो वीडियो देख सकते हो। और दोस्तों मैं यहाँ पर आई बटन पर एक वीडियो दे देता हूँ, वो वीडियो भी आप देख सकते हो। तो चलिए इसका साउंड मैं टेस्ट करूँगा, ऑडियो वीडियो सप्लाई देके साउंड टेस्ट करके आपको दिखाता हूँ इसका साउंड आता है कि नहीं। तो चलिए मैं आपको डायरेक्ट लाइव ही दिखाने के लिए मैं कोशिश करूँगा, कोई बात नहीं। देखिए ये मैं रखा है इसी तरह और इसका ऑडियो वीडियो कोड यहाँ पर है। तो दोस्तों मैं एक हाथ पर कैमरा है और एक हाथ पर इस तरह मैं कनेक्शन करके आपको दिखाता हूँ। दोस्तों काम करना अलग बात है और वीडियो बनाना भी अलग बात होता है, तब भी आपको कोशिश कर रहा हूँ आपको क्लियर करके दिखाने के लिए, ठीक है। यहाँ पर कनेक्शन करके रखा है। चलिए मैं सप्लाई दे देता हूँ टीवी का, ठीक है।
और ये रिमोट लेना पड़ेगा क्योंकि मेरा वीडियो चलते चलते स्टॉप हो जाता है। आप स्क्रीन पर फॉलो कर सकते हो। देखिए अभी वीडियो नहीं आ रहा है, मतलब इसका जैक थोड़ा लूज है, तो चलिए कोई बात नहीं। ये देखिए जैक लूज था, देखिए वीडियो आ गया, ठीक है। तो ब्लोअर हो गया तो कोई बात नहीं, आपको क्लियर करके दिखाता हूँ। देखिए ये थोड़ा क्लियर हो गया, और चलिए वीडियो प्ले करके दिखाता हूँ।